हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको एंग्री बर्ड रियो 2 के कुछ लेवल पार करके दिखाएंगे। तो आइए चलते हैं। दोस्तों हम अभी एंग्री बर्ड रियो 1 ही खेल सकते हैं। सेकंड पार्ट अभी नहीं खेल सकते, हमने अभी भी डाउनलोड किया। तो दोस्तों देखते प्राइस में क्या है। तो दोस्तों इतने पैसे तुम्हारे पास है भी नहीं, तो हम खेलते हैं और कॉइन बढ़ाते हैं। तो आइए चलते हैं। दोस्तों अगर इस गेम में आपको कोई भी लेवल औखा लग रहा हो तो हमें बताइएगा। हम अगले दिन आपको हम अपने लेवल कंप्लीट करके आपको एक वीडियो ज़रूर बना के देंगे कि आप इस लेवल को इस तरह पार कर सकते हैं। दोस्तों मैंने और लेवल पार कर लिए थे इस गेम के। तो दोस्तों इस गेम को मैंने दोबारा कर लिया है। इस गेम में मुझे बहुत मज़ा आता है। दोस्तों ये देखिए हम इस लेवल को कैसे पार कर रहे हैं। मैंने खेली हुई है इसलिए मुझे अच्छी तरीके से आती है। ये देखिए दोस्तों। ओके दोस्तों, तो दोस्तों इसमें एक पाइन एप्पल होता है। हमें उस पाइन एप्पल को लेना होता है तो हमें एक नवे लेवल ही मिलते हैं। दोस्तों रह गया ये एक रह गया, वो देखो वो भी चला गया। अब देखते होगा कि नहीं। हो गया। अब नेक्स्ट लेवल खेलते हैं। नेक्स्ट लेवल खेलते हैं चलिए। तो ये दोस्तों आगे वाला वो वाला भी चल जा, नहीं गया। ये पत्थर आ गया, कंप्लीट हो गई ये लेवल भी। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। दोस्तों कंप्लीट हो गया। तो दोस्तों चलिए चलते हैं बैकग्राउंड पे। नेक्स्ट पार्ट भी नहीं खुला। दोस्तों प्रैक्टिस करनी है तो आप यहाँ प्ले ग्राउंड पे जाके लेवल खेल सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर आप कोई भी आइटम लेके प्रैक्टिस कर सकते हैं जो आइटम आपको नहीं पता। ये देखिए दोस्तों पत्थर ले सकते हैं इस वाले में। ये देखिए आप इसमें कोई भी चीज़ ले सकते हैं दोस्तों फ्री में। पर आप सिर्फ इसी में खेल सकते हैं। आप अपने उन वाले लेवलों को पार करने के लिए इनको यूज़ नहीं कर सकते। दोस्तों अब देखिएगा हम इनमें से ये ले लेता हूँ, ये ले लेता हूँ, दूरबीन ले लेता हूँ और दोस्तों ये भी ले लेता हूँ। दोस्तों एक ही में हमने 4 ले लिए, हम जितनी बार मर्जी लें। तो दोस्तों ये लेवल तो मेरे को लगता है ऐसे ही पार हो जाना है, औखा है लेवल। ये ले लेते हैं, फिर ये ले लेते हैं। दोस्तों यहाँ फ्री है, जितना मर्जी लो। ये ले लेते हैं, ले लिया दोस्तों। दोस्तों 2 बंदे रह गए, ऊपर बंदर। तो दोस्तों ये मैंने गलत कर दिया। दोस्तों अब हमें इसकी ज़रूरत पड़ेगी, दवाई। ये हो गया दोस्तों, ये लेवल भी हमारा कंप्लीट हो गया। दोस्तों आगे भी खेल करके दिखाते हैं आपको हम। ये हो गया दोस्तों। अब हम आपको ये मिल रहा है, ये बर्फ़। दोस्तों ले लेते हैं टैंक ले लेंगे। तो दोस्तों केमिकल ले लेते हैं दोस्तों, इसमें के बड़े बड़े गोले निकलेंगे। ये देखिए दोस्तों। तो दोस्तों ये लेवल भी कंप्लीट हो गया। तो चलिए अगले लेवल पर चलते हैं। तो दोस्तों सॉरी फ़ोन आ गया।